तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज मैं घूमने के लिए जा रहा था चिड़ियाघर। तो देखते हैं वहाँ पे क्या क्या होता है। तो चलिए दोस्तों।
और फिर चिड़ियाघर में तो ज़्यादा कुछ नहीं, हम लोग थक बहुत गए तो वहीं पे बैठ के सैताने लगे। फिर उसके बाद हम लोग जा रहे थे इंडिया गेट, वहाँ पे गया। फिर वहाँ पे हम लोग बढ़िया अच्छी तरीके से एंजॉय किया।